ये आपका ये इधर है ना, ज़मीन सर डाउन है आपका। फिर भी आएगा वो बराबर में रहेगा, फिर जाएगा उससे गिरेगा तो पानी इधर जाए चाहे उधर जाए, कहीं तो जाएगा कहीं। हाँ ठीक है, वैसा होगा तो कुछ लगा देंगे उधर, कोई एरे लाइट ही लगा दीजिएगा, उसका बंद हो जाएगा इसी के ऊपर ऐसे एरे लाइट।